Welcome everyone to Physica. So let's discuss the last few questions of the general aptitude section of the CSNET December 2019 paper. And I have already done 1 to 15 questions. So I will start from 16th question. And please consider subscribing this channel because it means a lot to me and it motivates me to make such videos in the future. Okay, so now let's start from 16, and after that I will solve the physics question. So the question paper will be released by CSR on 20th of December. So after that I will start with the physics section. Now the 16th question was, out of three children, Uma plays all three of cricket, football and hockey. So Uma plays all three cricket. Iqbal plays cricket but not football. Tarun plays hockey but neither football nor cricket. Find the number of games played by at least two of the children. So number of games batani hai, that is played by at least two of the children. Theek hai, two se jyada bhi ho sakta hai, kam bhi jyada hi ho sakta hai. Two ya two se jyada, matlab yahan pe teen hi children hai. So main games batani hai jo do ya do se jyada children khel rahe hain. So pehle bari bari se sari games dekh lete hain. So sabse pehle cricket dekhte hain. So cricket is played by Uma. Uma plays cricket. Iqbal is also playing cricket. And but Tarun does not play cricket. So yahan pe likh rakha hai, Tarun does not play cricket. So cricket ho gayi. Cricket is played by two children. So cricket yahan pe hame ek game mil gayi. Then football, next game is football. So football, Uma plays football. Now Iqbal doesn't play football and Tarun also doesn't play football. So football yahan pe sirf ek hi children khel raha hai. So football ko hum cross kar denge. Now next game is hockey. So hockey is played by Uma and it is not played by Iqbal ka likha nahi hai. And Tarun plays hockey. Yes. So Tarun bhi play kar raha hai. So hockey bhi do childrens khel rahe hain. Teesre ka pata nahi hai lekin at least bola two children, so ye bhi eligible hai. So yahan pe do games hamare paas aa gayi. Number of games are two, that is cricket and hockey. So ye options de rakhe the 0 1 2 3. So two number of games is the right answer. Now the next question is, in a very old stable forest a particular species of plants grows to a maximum height of 3 meters. In a large survey, it was found out that 30% of the plants have height less than 3%. So given hai ki 30% jo plants is species ke hain, unki height hai less than 1 meter, and 50% of the plants have height greater than 2 meter. Now what we can say about the following about the species of the plant. So चार स्टेटमेंट दे रखी थी, उसमें से हमें बताना था. सो यहाँ से हम देख सकते हैं 30% की हाइट लेस देन 1 मीटर है, 50% की हाइट 2 मीटर से ज़्यादा है. सो ये दोनों अपर लिमिट हो गई, ये लोअर लिमिट सारा ले गया. सो बीच का जो बचा वो 20% रह जाएगा, दैट इज़ जो 1 से 2 मीटर के बीच में है. ओके, एंड अकॉर्डिंग टू मी द करेक्ट ऑप्शन वॉज द स्पीशीज, दिस प्लांट स्पीशीज grows at the fastest rate, grows at the fastest rate when they are between 1 meter and 2 meter tall. ठीक है, so ये क्यों, क्योंकि 1 और 2 meter में सबसे कम plants हैं and 2 से greater than में सबसे maximum number of plants हैं. सो मतलब इस रीजन में सबसे कम प्लांट्स हैं. एंड क्यों है, क्योंकि यहाँ पे सबसे ज़्यादा ग्रोथ हो रही है, इसलिए मैक्सिमम नंबर ऑफ प्लांट्स 2 मीटर से अबव में चले जाते हैं. इसलिए यहाँ पे भी सबसे कम है क्योंकि ये सबसे ज़्यादा ग्रोथ हो रही है यहाँ पे. ठीक है, एकदम ही जैसे ही ये 1 मीटर से अबव होते हैं, सो यहाँ पर सबसे ज़्यादा ग्रोथ हो रही है एंड देन वो 50% की रेंज में आ जाते हैं. सो इट ग्रोज एट द फास्टेस्ट रेट वेन दे आर बिटवीन. So according to me, this was the correct option. Now the next question is,
In a college admission, applicants have to choose one subject. 1/4 of them opted for biology, 1/6 opted for chemistry, 1/6 opted for physics, and 1/12 opted for mathematics. And 18 applicants did not opted for any of the above four subject. Now find the total number of applicants. Okay, so ऐसे क्वेश्चन में जब टोटल नंबर ऑफ एप्लीकेंट से निकालने हो, सो ऐसे क्वेश्चन में सिंपली एक्स ले लेना चाहिए. लेट एक्स बी द टोटल नंबर ऑफ एप्लीकेंट्स, टोटल एप्लीकेंट्स. सो अब हम सिंपली इक्वेशन बना लेंगे. सो 1/4 लिखा है, बायोलॉजी लेते हैं. 1/6 लिखा है, ये बायोलॉजी वाले हैं. 1/6 लिखा है, केमिस्ट्री लेते हैं इसका, 1/6 ऑफ टोटल एप्लीकेंट्स. ठीक है, देन 1/8 लेते हैं फिजिक्स, 1/12 लेते हैं मैथमेटिक्स, एंड 18 ऐसे हैं जो कोई भी सब्जेक्ट नहीं ले रहे. सो इन तीनों का सम क्या हो जाएगा, टोटल एप्लीकेंट्स के इक्वल. ठीक है, यहाँ पे हमने इन सबका सम कर दिया 5 टर्म्स का, एंड दैट विल बी इक्वल टू द टोटल नंबर ऑफ एप्लीकेंट्स. सो यहाँ से हम इसमें सिंपली एलसीएम लेके कर देते हैं. सो एलसीएम लेके 6x 4x 3x 2x प्लस 18 इक्वल टू x. सो ये आ जाएगा 15/24x प्लस 18 इक्वल टू x, एंड ये हो जाएगा 5/8x. ठीक है, सो 18 वुड बी इक्वल टू x माइनस 5/8x. सो 18 वुड बी इक्वल टू 3/8x, एंड x आ जाएगा 18 × 8/3. सो यहाँ से हम कैंसिल कर देते हैं. सो x आ जाएगा 6 × 8, डैट इज़ 48. सो 48 वॉज द करेक्ट ऑप्शन. ठीक है, 48 आर द टोटल नंबर ऑफ एप्लीकेंट्स. नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन 19th वन इज, करंस हाउस इज 20 मीटर ईस्ट ऑफ राहुल्स हाउस. सो डायरेक्शन का क्वेश्चन है. सबसे पहले हम डायरेक्शन से ले लेते हैं. सो दिस इज नॉर्थ, दिस इज साउथ, दिस इज वेस्ट, दिस इज ईस्ट. नाउ करंस हाउस इज 20 मीटर ईस्ट ऑफ राहुल्स हाउस. सो राहुल का हाउस ले लेते हैं यहाँ पे. सो 20 मीटर ईस्ट में है करण का हाउस. सो 20 मीटर ईस्ट में चले गए हम, यहाँ पे है करण का हाउस. नाउ मेहाल्स हाउस इज 25 मीटर नॉर्थ ईस्ट ऑफ राहुल्स हाउस. सो नॉर्थ ईस्ट डायरेक्शन ये होती है. ठीक है, 45 डिग्री एंगल पे. सो नॉर्थ ईस्ट में मैं ले रहा हूँ मेहल्स का हाउस विद रिस्पेक्ट टू द राहुल्स हाउस. ठीक है, सो मेहल्स का हाउस इज लाइक हेयर 25 मीटर. ठीक है, एट एन एंगल ऑफ 45 डिग्री. सो यहाँ पे है मेहल्स का हाउस. सो विद रिस्पेक्ट टू द मेहल्स हाउस, इन विच डायरेक्शन इज करंस हाउस. सो इसके रिस्पेक्ट में करंत का हाउस बताने कहाँ पे होगा. सो मैं इसको अगर ज्वाइन कर दूँ, सो ये भी 45 डिग्री हो जाएगा, एंड ये एक परपेंडिकुलर टाइप बन जाएगा. ठीक है, सो विद रिस्पेक्ट टू मेहल्स हाउस बताने किस डायरेक्शन में होगा. सो सिंपली अगर तुम पाइथागोरस थ्योरम भी लगाएंगे, सो ये 15 मीटर आ जाएगा. सो ये विद रिस्पेक्ट टू मेहल्स हाउस, करण का हाउस डाउनवर्ड है, सो डैट मीन्स इट इज़ इन द साउथ डायरेक्शन. सो विद रिस्पेक्ट टू मेहल्स हाउस, करण्स हाउस इज इन द साउथ डायरेक्शन. सो आंसर टू दिस क्वेश्चन वॉज साउथ, इन द साउथ, एंड इन द साउथ 15 मीटर. सो ऑप्शन साउथ, नॉर्थ, नॉर्थ ईस्ट ऐसे कुछ दे रखा था, सो इट वॉज साउथ. नाउ द लास्ट क्वेश्चन इज 20th क्वेश्चन. एन आइस क्यूब ऑफ वॉल्यूम 10 cm³ इज फ्लोटिंग ओवर अ ग्लास ऑफ 10 cm² क्रॉस सेक्शन एंड 10 cm हाइट. द लेवल ऑफ वाटर इज एक्जैक्टली एट द ब्रिम ऑफ द ग्लास. Given the density of ice is 10% less than the that of water, what will be the situation when the ice melts completely? So, ऐसे क्वेश्चन काफ़ी आते हैं जनरल एप्टीट्यूड के पेपर में. सो इसमें क्या होता है, हमें गिवन है कि ग्लास पूरा ब्रिम तक भरा हुआ है, ठीक है, एंड इसमें एक मास m की आइस है जो फ्लोट कर रही है. सिंस इट्स फ्लोटिंग, सो ये इक्विलिब्रियम में है, मतलब ठीक है, एंड और
गिवन है कि डेंसिटी ऑफ आइस इज 10% लेस देन 10 ऑफ वाटर. आइस की डेंसिटी हमेशा लेस होती है वाटर से, जब ये वाटर है. सो जब ये फ्लोट कर रहा है, सो इट्स गिवन दैट इट इज फ्लोटिंग, दैट इज इट इज इन इक्विलिब्रियम. इन इक्विलिब्रियम, ठीक है. दैट मीन्स द नेट फोर्स ऑन दिस मास इज जीरो. नाउ इस पे जो वेट होगा इसका वो नीचे की तरफ होगा, दैट विल बी एम जी. एंड ड्यू टू द फ्लूड एग्जर्ट्स अ बॉइंट फोर्स. सो इस पे एक बॉइंट फोर्स एफ पी एग्जर्ट होगा अपोजिट इन द डायरेक्शन ऑफ द वेट, ठीक है. सो बॉइंट फोर्स इस डायरेक्शन में अप्लाई होगा. नाउ ऐसे क्वेश्चन में क्या होता है कि सिंस ये इक्विलिब्रियम में है एंड फ्लोटिंग कर रहा है, सो ये इक्विलिब्रियम में है, सो बॉइंट फोर्स जो है वो इसके वेट के इक्वल हो जाएगा, ठीक है. ये जो एम जी है, लेट इट बी एफ डब्ल्यू, ठीक है. सो बॉइंट फोर्स क्या होता है? बॉइंट फोर्स इज सिंपली द वेट ऑफ द वॉटर डैट द बॉडी डिस्प्लेसेस, ठीक है. वेट ऑफ द वॉटर डैट द बॉडी, मतलब आइस क्यूब डिस्प्लेस कर रही है जो. सो ये किसके इक्वल हो जाएगा? दैट विल बी इक्वल टू वेट ऑफ द फ्लूइड. सो यहाँ पे वाटर डिस्प्लेस हो रहा है, सो हम इसके मास से मल्टीप्लाई करेंगे. सो मास हो जाएगा वॉल्यूम, दैट मीन्स डिस्प्लेस्ड वॉल्यूम वी डी इंटू द डेंसिटी ऑफ वाटर इंटू द जी, एंड दैट विल बी इक्वल टू एम जी. सो यहाँ से हमारे पास आ जाएगा जो डिस्प्लेस्ड वॉल्यूम है वी डी, दैट विल बी इक्वल टू एम बाय रो डब्ल्यू. एम इज़ द मास ऑफ द आइस एंड रो डब्ल्यू इज़ द डेंसिटी ऑफ द वॉटर. सो इट डिस्प्लेसेस, सो वेन वेन वी प्लेस एन आइस ऑफ मास एम इन साइड अ ग्लास ऑफ वॉटर एंड इट्स फ्लोटिंग, देन इट डिस्प्लेसेस एनफ वॉल्यूम ऑफ वॉटर टू सपोर्ट इज वेट्स. सो इतना वॉल्यूम वो डिस्प्लेस करता है कि वो अपना वेट सपोर्ट कर सके, ठीक है. हमें अब बताना है वट विल बी द सिचुएशन वेन द आइस मेल्ट्स कम्प्लीटली. सो इसमें आइस जब मेल्ट कर जाएगी जब क्या होगा, ठीक है. काफ़ी ऑप्शन दे रखे थे कि या तो ये पानी बाहर निकल जाएगा, या इसका लेवल डाउन होगा, या सेम रहेगा, ओके. ऐसे ऑप्शन दे रखे थे. सो इसमें क्या केस क्या होगा जब ये फ्लोट कर रहा है, ठीक है. रिमेंबर डैट यहाँ पे गिवन है कि इट इज़ फ्लोटिंग, ठीक है. फ्लोटिंग का मतलब यही हो जाता है कि वो इक्विलिब्रियम में है, इसमें हम कोई एक्सटर्नल फोर्स नहीं लगा रहे, इसमें मास जो है जो उसका वेट है वो बैलेंस हो रहा है बॉइंट फोर्स से जब ही वो फ्लोट कर रहा है, ओके. नाउ व्हेन द आइस मेल्ट्स, व्हेन आइस मेल्ट्स जब क्या होगा, देन द वॉल्यूम ऑफ वाटर फॉर्म्ड बाय मास एम क्या हो जाएगा. सो ये जब मेल्ट कर जाएगा वो वाटर में चेंज हो जाएगा, सो उसका वॉल्यूम क्या हो जाएगा, वॉल्यूम ऑफ द वाटर दैट विल बी द मास ऑफ आइस एंड द डेंसिटी ऑफ वाटर, ठीक है. इसी के इक्वल होगा वॉल्यूम ऑफ वाटर जो फॉर्म होगा इससे, ठीक है. नाउ दिस वॉल्यूम और ये जो डिस्प्लेस्ड वॉल्यूम है ये दोनों की एक्सप्रेशन सेम आई है, मतलब जो ये वाटर फॉर्म हुआ है फ्रॉम द आइस वो एग्जैक्टली उतना ही वॉल्यूम है जितना उसने पहले डिस्प्लेस किया था, मतलब वो जो आइस मेल्ट होगी वो एग्जैक्टली वही वॉल्यूम वो ऑक्यूपाई कर लेगा पानी से. सो लेवल ऑफ द वाटर डज नॉट चेंजेस, ठीक है. सो द एडेड वॉल्यूम इज एग्जैक्टली द सेम एज द वॉल्यूम डैट इज डिस्प्लेस्ड बाय द आइस क्यूब, देयरफॉर नो चेंज इन द लेवल ऑफ वाटर. सो ये ऑप्शन दे रखा था कि कोई भी चेंज नहीं होगा लेवल ऑफ वाटर में, ठीक है. सिंपली आर्किमिडीज प्रिंसिपल भी अप्लाई कर सकते हैं, वही कहता है कि ये कि वेट ऑफ द फ्लूइड और द वाटर यहाँ पे है जो डिस्प्लेस्ड है वो इक्वल होता है वेट ऑफ द बॉडी डैट इज इमर्ज्ड, डैट इज आइस जो इमर्ज्ड है इधर, ठीक है, उसके वेट के इक्वल होता है. नाउ एक और केस होता है जब सबमर्ज्ड हो जाता है, सबमर्ज्ड, ठीक है. सबमर्ज्ड आइस जब बोलेगा, जब हमें कोई और केस होगा, क्योंकि सबमर्ज का मीनिंग है हम उसमें एक एक्स्ट्रा फोर्स लगा रहे हैं,
ठीक है, इसे हम ज़बरदस्ती अंदर कर दें, सबमर्ज कर दें, यहाँ पे ले आएँ, तो उस केस में हम एक एक्स्ट्रा फोर्स लगाएंगे उस पर। नाउ इक्विलिब्रियम में नहीं होगा वो, उस पर एक्स्ट्रा फोर्स लगेगा। देन अगर हम अप्लाई करेंगे सो उस केस में अलग चीज़ हो जाएगी, क्यों जो क्योंकि आइस का वॉल्यूम ज़्यादा होता है एज़ कम्पेयर टू वाटर, सो ये ज़्यादा वॉल्यूम डिस्प्लेस करेगा, एंड जब आइस मेल्ट हो जाएगी इसका वॉल्यूम कम हो जाएगा, सो लेवल ऑफ वाटर डिक्रीज कर जाएगा। सो सबमर्ज्ड के केस में जो लेवल है वो डिक्रीज कर जाता है, ठीक है, लेवल डिक्रीजेस, ठीक है, सबमर्ज्ड के केस में डिक्रीज करता है, बट फ्लोटिंग के केस में हमेशा लेवल ऑफ वाटर रिमेन्स सेम। ठीक है, आप इस से देख सकते हैं इसे। ओके, सो थैंक यू।